हेलो, आज मैं बताने वाला हूँ कि क्रक्स वेल्ड 400 AC DC कैसे ऑपरेट होगी, कैसे इसके फंक्शन रहेंगे, कि किस फंक्शन को ऑपरेट करने से क्या होगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये हमारा ऑन ऑफ, इसको इस राइट साइड करेंगे तो ये हमारा ऑन होगा, और इसको लेफ़्ट साइड करेंगे तो ये हमारा ऑफ होगा मशीन। स्टार्टिंग में हम इसको ऑन करते हैं। ऑन करने के बाद ये सबसे पहला बटन AC DC सिलेक्शन के लिए, ये इसको DC पे सिलेक्ट करेंगे तो SS MS की वेल्डिंग के लिए टिक वेल्डिंग, और AC पे सिलेक्ट करेंगे तो एल्यूमिनियम टिक वेल्डिंग होगी इससे, ठीक है। और ये आपका ये जैसे ये AC, ये आपका DC। ये सेकंड बटन पे आएंगे तो ये नॉर्मल मोड में चलती है विदाउट पल्सिंग। अगर आप इसको पल्स मोड में लेके जाएंगे तो ये इस तरीके से यहाँ बटन करना पड़ेगा ऑन, ठीक है। सबसे पहले अभी आते हैं हम इसके DC मोड पे। हमने इसको DC पे किया, इसको हमने सिंपल मोड में किया। सिंपल मोड में करने के बाद ये आपका स्टार्ट करते हैं ये प्री फ्लो इसको बोलते हैं। प्री फ्लो उसको बोलते हैं कि जब हमने टॉर्च को लगाने के बाद उसको ऑन कमांड दी बटन से, तो ये अगर हमने प्री फ्लो टाइम बढ़ा दिया, प्री फ्लो टाइम बढ़ाने के बाद ये हमारा 0 to 1 सेकेंड है, 0 to 1 सेकेंड, ठीक है। अगर हमने इसको बढ़ा देंगे तो ये हमारा बटन दबाने के बाद 1 सेकेंड के बाद ऑन होगा वेल्डिंग। 1 सेकेंड पहले गैस ऑन हो जाएगी, फिर उसके बाद हमारा वेल्डिंग स्टार्ट होगा। तो इसको हम मोस्टली 0 पे रखते हैं। क्योंकि अगर हमारा इसकी रिक्वायरमेंट आती है पल्सिंग मोड में, जहाँ पर आपका पतली से पतली शीट को गर्म करने के लिए होता है काम। तो इसको हम 0 रखते हैं। ये हमारा पीक करंट आपका ये वेल्डिंग करंट बोलते हैं इसको। ये आपका 400 एम्पियर, ये आपका इससे पीक करंट से स्लो करोगे तो ये आपका 6 एम्पियर, मिनिमम 6 और मैक्सिमम आपका 395 एम्पियर। तो ये हम वेल्डिंग के अकॉर्डिंग करेंगे कि वेल्डिंग हमें कैसी चाहिए, शीट की थिकनेस कैसी है। ये बेस करंट बेसिकली इसके जहाँ हम अर्थ लगाते हैं अपनी जॉब पर, उसके अकॉर्डिंग बढ़ाया जाता है, उसकी थिकनेस के अकॉर्डिंग बढ़ाया जाएगा बेस करंट को। और इसको बढ़ाने से क्या होगा कि वेल्डिंग हमारा जो स्टार्ट होगा, जैसे हमने 20% करा तो 20% आपका जो एक्चुअल वेल्डिंग करंट चला रहे हैं आप 145, तो उसका 20% हो गया आपका 30। बेसिकली बेस करंट जो आपका होगा 30 एम्पियर होगा उस वक्त। ये है डाउन स्लोप उसको बोला जाता है कि जब आपने वेल्डिंग करी, वेल्डिंग करने के बाद जब आप स्विच को ऑफ करते हैं वेल्डिंग कमांड को, तो ऑफ करने के बाद अगर आपने डाउन स्लोप को, ये 10 सेकेंड होता है, 0 से 10 सेकेंड, आपने इसको मिडल में किया तो आपका 5 सेकंड हो गया, तो वेल्डिंग आपकी 5 सेकंड के बाद बंद होगी। और आपने इसको 0 किया तो बटन बंद ऑफ करते ही आपकी वेल्डिंग ऑफ हो जाएगी। और आपने इसको 10 सेकंड पे कर दिया तो बटन बंद करने के बाद आपकी वेल्डिंग 10 सेकंड के बाद ऑफ होगी। और ये ऑफ होगी, इसका एक बेनिफिट ये होता है कि डाउन स्लोप में जहाँ पर आप वेल्डिंग बंद करते हैं, अगर आप इसको 0 कर देंगे और आप वेल्डिंग बंद करोगे तो वहाँ पर क्रेटर आएगा। उस क्रेटर को कंट्रोल करने के लिए डाउन स्लोप को बढ़ाया जाता है। डाउन स्लोप को बढ़ाने से फ़ायदा ये होगा, आपने इसको सपोज़ कीजिए आपने इसको 5 सेकंड किया, तो जब आपने वेल्डिंग को ऑफ किया तो ये आपका एक्चुअल करंट 145 से नीचे आएगा, 145 से 130, 120, 100, 50 और आपका 0। इस हिसाब से आपका ये करंट को वो डाउन स्लोप कंट्रोल करेगा उस करंट को, क्रेटर को। कि आर्क फोर्स होता है वेल्डिंग की पेनिट्रेशन को बढ़ाने या घटाने का काम करता है। वेल्डिंग के फोर्स को कम ज़्यादा करने का काम करता है, वेल्डिंग की लाइट को। पल्स फ्रीक्वेंसी, ये पल्स फ्रीक्वेंसी आपकी काम आती है आपके पल्स मोड में। जब आप यहाँ पल्स कर दोगे तो ये पल्स मोड में आपका काम आएगी। ये देखिए पल्स मोड में कभी भी करंट कांस्टेंट नहीं रहेगा, अप डाउन होगा। जो इसकी सिंक्रोनाइज पल्स दिखा रखी है इस हिसाब से, तो आप इसको जितना बड़ा करते जाओगे ये आपका सिंक्रोनाइज उतना बड़ा होता चला जाएगा पल्स का। तो पल्स का यूज़ होता है आपका पल्स फ्रीक्वेंसी यूज़ होता है आपका पल्स वेल्डिंग के अंदर। नॉर्मल वेल्डिंग में इसका यूज़ नहीं होता। पल्स ड्यूटी ये आपका जब आप पल्स मोड में चलाएंगे
तब इसका इफेक्ट आपको दिखाई देगा वेल्डिंग के अंदर। ये क्लीन विड्थ, वेल्डिंग को क्लीन करने का काम करता है। ये क्लीन विड्थ जब आप वेल्डिंग करेंगे एल्यूमिनियम पर, बेसिकली इसका यूज़ एल्यूमिनियम वेल्डिंग में होता है। जैसे ही इसको आप बढ़ाते चलाएंगे वेल्डिंग की क्वालिटी आपकी फिनिशिंग होती चली जाएगी, वाइट करने का काम करती है वेल्डिंग को। एल्यूमिनियम वेल्डिंग में इसका यूज़ सबसे ज़्यादा होता है। ये गैस आफ्टर फ्लो, ये गैस आफ्टर फ्लो आपका कि वेल्डिंग बंद होने के बाद जो गैस आपकी कितनी देर तक रहनी चाहिए, ये 1 to 10 सेकंड के लिए है। आप इसको 1 भी कर सकते हैं, 2 भी कर सकते हैं, 5 सेकंड भी कर सकते हैं और 10 सेकंड भी कर सकते हैं। तो इसको आप अपने जॉब के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। ठीक, इससे लास्ट में जो प्रोसिटी आती है या ब्लो होल आने के चांसेस हैं वो मिनिमाइज़ हो जाएंगे। अच्छा, इसके बाद आता है आपका ये सिलेक्शन मोड, टिग MMA। तो बेसिकली टिग पे चलाएंगे हम इसको टिग वेल्डिंग के लिए, और MMA कहते हैं आर्क वेल्डिंग को। अगर आपको आर्क वेल्डिंग का यूज़ है तो आप इसको MMA पे चलाएंगे। ये 2T और 4T। 2T मीन्स जब आप वेल्डिंग मैनुअल टॉर्च से वेल्डिंग जब करेंगे तो जितनी देर तक आप बटन दबा के रखेंगे वेल्डिंग होता रहेगा, छोड़ने के बाद आपका ऑफ हो जाएगा। ठीक है, जब आप इसको 4T में चलाएंगे तो आपने एक बार बटन दबाया और बटन को छोड़ दिया, आपकी वेल्डिंग कंटिन्यू चलती रहेगी। फिर वेल्डिंग को ऑफ़ करने के लिए आपको एक बार स्विच और दबाना पड़ेगा ऑफ़ करने के लिए, तब आपका वेल्डिंग ऑफ होगा। अच्छा, सबसे इम्पोर्टेंट बात कि जब भी हम टिग वेल्डिंग चलाएंगे, एल्यूमिनियम में चलाएं, DC में चलाएं, या SS में चलाएं, या MS में चलाएं, या ब्रास में चलाएं, या कॉपर पे चलाएं, आपने माइनस में इसकी पॉजिटिव लीड लगनी है। जो टॉर्च होगी वो माइनस में लगाई जाती है, माइनस में लगाई जाएगी। और यहाँ आपका गैस, ये गैस की आउट है आपकी, आप पीछे से इसके गैस का इन लगाएंगे मशीन के और आगे से इसका गैस का आउट देंगे, जो कि टॉर्च में दिया गया है। ब्लैक कलर का पाइप है, इसमें गैस लगाया जाता है। नेक्स्ट आपका आता है ये स्विचिंग अनेबल के लिए काम करता है। ये जो टॉर्च में आपका 2 पिन प्लग दिया गया है वो बेसिकली यहाँ लगाया जाएगा वेल्डिंग को ऑन ऑफ करने की कमांड देने के लिए। ये आपका फिर सेकेंडली आता है रिमोट। ये रिमोट आपका इसलिए काम आता है कि आप अगर बंदा दूर वेल्डिंग करता है तो बार बार वेल्डिंग पे मशीन का करंट अप डाउन करने के लिए या सेटिंग करने के लिए मशीन पे ना आना हो, वो रिमोट उसके बंदे के पास होता है, तो वेल्डिंग करने वक्त वहाँ से कम ज़्यादा कर सकता है। अब इसके बाद आते हैं ये वाटर आउट। वाटर का क्या है कि वाटर कूल टॉर्च में मशीन के पीछे से वाटर का इन दिया जाएगा, और ये वाटर आउट मशीन का जो टॉर्च होगी हमारी गन चलाने वाली, उसमें वाटर का पाइप दे रखा है ब्लू कलर का, ये वाटर का इन है, मशीन का आउट, टॉर्च का इन। और इसके बाद आएंगे हम पॉजिटिव, ये हमारा अर्थिंग होगा जो आपका बेस प्लेट पे लगेगा, जॉब पे लगेगा आपके बेसिकली। ये आपका फेस डिफ़ॉल्ट के लिए है, जब भी आपका 3 फेस में से एक फेस ना आए तो ये इंडिकेशन ऑन हो जाएगा, या फेस आपके कम आए तो ये बेसिकली आपका फेस इंडिकेशन के लिए है, पावर के लिए है। ये आपका टेम्परेचर है, अगर बाई चांस आपका फ़ैन काम ना करे या आपका एक फेस ना आ रहा हो जिसकी वजह से मशीन आपकी हीट हो जाएगी और ये टेम्परेचर की LED ऑन हो जाएगी, इससे आपको पता लगेगा कि आपकी मशीन हीट हो रही है। चलिए अब स्टार्ट करते हैं DC टिग वेल्डिंग। तो अभी सबसे पहले हम करेंगे DC टिग वेल्डिंग। इस स्विच को हमने ये DC पे किया, इसको सिंपल मोड में किया, इसको हमारा टिग मोड में रहेगा, और ये हमारा 2T मोड में रहेगा। ये हमारी टॉर्च का पॉजिटिव, मशीन का नेगेटिव, ये आपके नेगेटिव में लगता है हमेशा। इसके बाद ये आपका आ गया गैस पाइप, ये गैस की जगह लगेगा। फिर इसके बाद आपका आया टॉर्च को ऑन ऑफ करने की कमांड, वेल्डिंग ऑन ऑफ कमांड। ये 2 पिन प्लग होता है, इसको यहाँ लगाया जाता है, ये लगाया और इसको यहाँ ये फिक्स कर दिया। इसके बाद आता है आपका ये वाटर इन के लिए, मशीन का वाटर आउट और टॉर्च का वाटर इन, ये ब्लू कलर का पाइप, इसको यहाँ टाइट कर देंगे, फिक्स कर देंगे एकदम। अभी हम इसमें लगाएंगे पॉजिटिव में अर्थिंग।
इसको लगा के घुमाना है ताकि ये लूज ना रहे। टॉर्च, ये टॉर्च का हेड होता है हमारा, ये मैनुअल टॉर्च होती है। ये होता है इसका स्विच। ये इसको बोला जाता है लॉन्ग कैप। ये इसके पीछे यहाँ टाइट की जाती है। ये टाइट हो गया। ये खुल गया। ये लॉन्ग कैप बोलते हैं इसको। ये लॉन्ग कैप यहाँ लगाई जाएगी। इसको बोलते हैं कॉइलेट। ये टंगस्टन, टंगस्टन को कॉइलेट में डाला जाता है। और फिर इसके बाद इसको बोला जाता है आपका कॉइलेट होल्डर। अब ये कॉइलेट को कॉइलेट होल्डर में ऐसे लगाया गया। फिर इसको टॉर्च के आगे लगाकर ये धीरे से इसको टाइट करना है। ये आपका फिक्स हो जाएगा। इसको बोलते हैं सिरामिक नोजल। ये 6 नंबर का है। आपका ये जितना नंबर कम होगा आपकी फ्लेम उतनी कम बनेगी और आपकी वेल्डिंग में उतनी ही फिनिशिंग आएगी। ये इसको ऐसे टाइट किया। ये टंगस्टन। अब आपने चेक करना है कि आपकी मशीन हाई फ्रीक्वेंसी में काम कर रही है या नहीं कर रही। तो उसका तरीका ये है, ये हाई फ्रीक्वेंसी, इसको जब आप वेल्डिंग ऑन का बटन दबाएंगे फ्रीक्वेंसी का मतलब भी और आपका मशीन का काम। ये अभी मैंने प्री फ्लो यहाँ 0 कर रखा है। अभी प्री फ्लो में यहाँ इसको थोड़ा सा बढ़ाता हूँ। तो देखिए बढ़ाने के बाद क्या होगा, ऑन होता है। ये जो ये देखिए जैसे मैंने इसको बढ़ाया तो मैंने बटन दबाने के बाद और जब मैं इसको 0 कर दूंगा तो मेरा प्री फ्लो करता है कि पहले आ जाना बाद में जनरेट हो। देखिए ये 0 से मैंने 1 किया तो ये मेरा ये बेसिकली किया जाता है जॉब को हीट करने के लिए। तो इसको अभी हम करेंगे मिडल में, ना 0 ना 1 सेकेंड। इसको ठीक है। अभी ये डाउन स्लोप। डाउन स्लोप का यूज़ आपको देखेगा वेल्डिंग में, जिस टाइम हम वेल्डिंग करेंगे। और ये आपका गैस आफ्टर फ्लो। गैस आफ्टर फ्लो आपका अगर ये आप 0 कर देते हैं, जैसे ही आप टॉर्च को छोड़ेंगे आपकी वो गैस बंद हो जाएगी। ये इधर देखिए आप कि जैसे ही आपने बटन छोड़ा गैस आपकी बंद हो गई। और अगर हम यहाँ प्री फ्लो बढ़ा देते हैं तो अभी हम जैसे प्री फ्लो बढ़ा देते हैं तो आप देखना कि आपकी गैस थोड़ी देर बाद बंद होगी। देखिए अभी मैंने बटन दबाया, मैंने बटन छोड़ा तो अब ये 5 सेकंड का टाइम ले रही है आपका। तो ये गैस आफ्टर फ्लो का, ये देखिए इसको हम 1 to 2 सेकंड रख के चलाते हैं बस।